इस ईयरफोन में साउंड का प्रॉब्लम है, मतलब रिंगर ठीक है, रिंगर आईसी का कनेक्शन भी दे रहा था बट साउंड नहीं आ रहा था। मैंने रीसेट भी लगाया, फिर भी रीसेट करने से भी आया नहीं। तो मैं यहाँ पर जो काम किया वो है, स्पीकर नया चेंज करवाया था, फिर भी नहीं आया। तो काम करने के बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ। आप बोलोगे भैया काम किया नहीं, तो आपने बता दिया। मेरे जितने भी सारे वीडियो हैं, मेरे पास जो प्रॉब्लम का सलूशन होता है उस तरह ही बताता हूँ। तो हर प्रॉब्लम एक ही प्रॉब्लम होगा तो वो ऐसा कुछ मतलब ही नहीं है, ठीक है। तो इसलिए मैं एक बार दिखा दे रहा हूँ मेरे साथ जो हुआ है, मेरे मोबाइल की, मतलब जो कस्टमर का जो मोबाइल का है प्रॉब्लम है। तो इसमें प्रॉब्लम था साउंड, और साउंड को ठीक करने के लिए मैंने जो जो किया, और स्पीकर चेंज किया, नहीं हुआ, रीसेट लगाया, नहीं हुआ। उसके बाद मैंने ये टीन का ढक्कन खोल के, ये रहा रिंगर का आईसी, ये रिंगर का आईसी है। इसको मैंने पेस्ट डाल के थोड़ा हीट किया, अच्छी तरह से हीट करके थोड़ा सा इसको कोने से, छोटी से कोने से एक हिलाया है। हिलाने के बाद ये अभी साउंड दे रहा है। तो पता नहीं आपके साथ होगा या नहीं होगा, तो फिर भी मैं थोड़ा कुछ और बता देता हूँ, शायद आपके साथ हो सकता है। इसमें मैंने सॉरी, इसमें यहाँ पर आपको क्या करना है, ये जो इसको एक नया स्पीकर लगाओ। उसके बाद नहीं होता है तो यहाँ पर कनेक्शन चेक करो। अगर कनेक्शन दे रहा है तो आपको ये इसमें हीट लगाना है। उससे पहले जो जो चेक करना चाहिए, तो ये जो मोबाइल थोड़ा होगा, ये जो है ना, ये छोटा वाला, ये छोटा वाला, तो इसके माथे पे चेक करना है। नहीं तो इसके माथे पे ये प्लस का वोल्टेज आ रहा है या नहीं, यहाँ से यहाँ तक वोल्टेज आना चाहिए। ये प्लस से लेकर ये प्लस पॉइंट है, यहाँ से लेकर यहाँ तक वोल्टेज आना चाहिए। अगर वोल्टेज नहीं आ रहा है तो आपको जंपर करना पड़ेगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये वाला, ये वाला, इसमें वो जंपर करना है, या यहाँ पर कोने में भी कर सकते हो, ठीक है। तो उसके बाद अगर नहीं होता है, इसमें हो जाएगा, ठीक है। और कनेक्शन नहीं देता है तो, और अगर आपका कनेक्शन मिसिंग है, एक कनेक्शन है और कनेक्शन नहीं है, तो इसके लिए भी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं और जंपर भी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ से लेकर यहाँ तक चेक करना है, ये दोनों एक ही काम करता है। इसका कनेक्शन है, ये दोनों, यहाँ पर भी कनेक्शन है, यहाँ पर कनेक्शन है। इसको चेक कर लेना है, जिसको लाइन मिसिंग है वहाँ पर जंपर करना, ठीक है। थैंक यू वीडियो को देखने के लिए। ये वीडियो इतना भी अच्छा नहीं बना पाया क्योंकि यहाँ पर मैं थोड़ा कंफर्टेबल जगह में नहीं बैठा हूँ, तो मैंने फिर भी दिखा दिया, ठीक है।